350 है हमारी। 299 सीसी के अंदर आती है। पैरेलल ट्विन इंजन है इसका, 2 सिलेंडर होते हैं। एक ये कलर आता है, ये कलर है सर आपका KRT एडिशन कावासाकी रेसिंग टीम। ठीक है सर, ये लाइम ग्रीन है और ये एक है कैंडी लाइम ग्रीन। ये 2 कलर हमारे पास जो है अवेलेबल मिलेंगे भी आपको। ये देखिए सर, रेडिएटर है सर पैरेलल ट्विन के साथ, लिक्विड कूल इंजन मिलता है आपको। ठीक है सर, मैं आपको एक बार इग्निशन भी ऑन करके दिखा देता हूँ बाइक का। ये इसका इग्निशन है सर।